नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका आज की नई वीडियो में। आज मैं लेके आया हूं अस्ताकाइंड एलएस सिरप। अस्ताकाइंड एलएस सिरप मैनकाइंड कंपनी बनाती है और ये एक शुगर फ्री कफ सिरप है। ये कफ सिरप गीली खांसी में काम आता है और इसमें लेबोसॉल्बिटामोल, एम्ब्रोक्सिल और गुआफेंसिन होता है। ये एक ब्रोंकोडायलूटर्स है जो गीली खांसी में काम आते हैं।